अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अशरफ प्लम्बर, आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ न्यू काम के साथ। जी आज मैं गार्डन टॉप तशरीफ़ लाया हूँ। ये रात के तकरीबन 8 बजे का वक्त है, सुबह से शाम हो गई है। ये अब हम जो है 6 इंची की पाइप लाइन डाल रहे हैं। ये तकरीबन इस पाइप लाइन की जो लंबाई है ये आप देख सकते हैं। ये टोटल तकरीबन जो है ये इसकी 60 फुट लंबाई है। अब यहाँ पे एक मेन होल है, एक मेन होल पीछे है। अब इसको हम जो है ये RCC कंक्रीट करने लगे हैं। ये गली के अंदर है, आप हमारा वर्क चेक कर सकते हैं। अगर आपको हमारा काम अच्छा लगा तो हमारी वीडियो को लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट्स करें।